चर्च नाम है नाम चर्च जो बंदे बना रहे चर्च पैच तो वहाँ जाओ नवाई वाला जो मेरे ये खराब है चिड़े आओ ये आँचों पे हो हाले वाला तो आप वाला कहते थे बच्चा अपना आँचों पे पर कितना पर कभी भी आँचों पर पता नहीं क्या हुआ मार्च पे खाइए मार्च पे भी तो चाहिए और टी अदम क्या हुआ बहुत ज़्यादा पैसा है इससे मार्च का पैसा छुपा चाप टी हो रहा तो पता तो बस